Hey hero, come. I'll introduce you to CMR. आजा, नहीं, मुझे नहीं मिलना चाहिए। अब तू वापस आ गया। बिजनेस संभालना है तो you need to know the big players are. Come. इस गेम में मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं है उसके लिए पहले गेम समझना होगा। तू करना क्या चाहता है? बहुत बड़ा सवाल। अब है तेरे पास। इतने तू क्या करता है? आप ठीक भी नहीं करो। കരിപിടിച്ച തത്തമ്മ ഞാനിരുന്ന് കായുമ്മ കയ്യിലെന്റെ മുത്തമ്മ കാലകത്തി വെച്ചപ്പം